कफ कोल्ड अगर बहुत ज्यादा रहता है तो दो चीजें विंटर में जरूर ऐड करना। पहला है टर्मरिक और जिंजर का वाटर। आपकी बॉडी में इन्फ्लेमेशन को कम करता है, बॉडी को क्लीन करने में हेल्प करता है, डिटॉक्स करने में हेल्प करता है, आपको कफ और कोल्ड से बचाता है। दूसरा है टर्मरिक और जिंजर वाला मिल्क। बचपन से पीती आ रही हूँ, हमेशा विंटर्स में लेती हूँ। इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, कफ और कोल्ड से बचाता है और इसके बहुत ज्यादा बेनिफिट हैं। और अगर बॉडी में हल्का फुल्का पेन रहता है तो थोड़ा सा खसखस और देसी घी जरूर डालना, बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलेंगे। और अगर कॉन्स्टिपेशन रहता है तो एक भिगोई हुई अंजीर भी उसमें जरूर इंक्लूड करना, और अच्छे आपको रिजल्ट मिलेंगे। ये दोनों चीजों को ऐड करना, आपको कफ और कोल्ड से काफी राहत मिलेगी। और टिप्स के लिए मुझे फॉलो करना।